अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द चैनल। दोस्तों, आज ही आपको एक ज़बरदस्त वीडियो मैं दिखाऊंगा जिसके अंदर जो है ना एक शौक करवाऊंगा आपको कुछ जानवरों का। यहाँ पे मुल्तान के ही एक जो है ना ये मेरे कुलीग हैं, मतलब कि जानने वाले हैं, ठीक है। उन्होंने मुझसे चैनल से ही कांटेक्ट किया था, तो उन्होंने कहा जी मेरे पास जो है ना मैंने जानवर पाले हुए हैं, शौक करते हैं। तो इस वक्त जो है ना ये आप लोग चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इन जानवरों का जो है ना मैं आपको शो करवाऊंगा, सारों का जो है ना दिखाऊंगा डिटेल इनकी कि दांतों में क्या है, वन बाय वन आपको दिखाते हैं। और इनकी प्राइसेस वगैरह भी कुछ ना कुछ जो है ना मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि क्या डिमांड कर रहे हैं। ये सारे के सारे बेसिकली पक्के खीरे हैं, ठीक है। और कुर्बानी 2024 के लिए बिल्कुल जो है ना तैयार हैं, ठीक है। तो इसकी जो है ना मज़ीद डिटेल्स के लिए मुकम्मल वीडियो देखिएगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। लें जी दोस्तों, पहले नंबर का बछड़ा जो है ना आपके सामने है, माशाल्लाह मेल का बछड़ा है, ठीक है। थोड़ा सा क्रॉस का बछड़ा है और क्वालिटी चेक कर सकते हैं। पिंक में है, ठीक है, गुलाबी में, प्योर गुलाबी में नहीं है, छट्टे हैं। और आप लोग इसकी जो है ना प्रिंट भी चेक कर सकते हैं, कोई जो है ना कोट सिक्का नहीं है, ठीक है। और इसमें जो है ना मीट वेट का भी मैं आपको बता देता हूँ। तकरीबन जो है ना ऑलमोस्ट मीट की अगर हम बात करें तो अभी भी तकरीबन जो है ना ये 6 मन के राउंड अबाउट खड़ा हुआ है, ठीक है। पीछे रखें, थोड़ा पीछे पीछे पीछे, ये चेक करें जी, माशाल्लाह बड़ी क्वालिटी वाला जानवर है, ठीक है। और इसके हाथ पैर की क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं, बस यहीं पे रोक के रखें, ठीक है। तो आप देखें माशाल्लाह कोई कोट सिक्का नहीं है बछड़े के ऊपर, ठीक है। और माशाल्लाह कद वाला जानवर है, ठीक है। अभी दांतों में पक्का खीरा है, ठीक है। वीडियो की लास्ट में मैं इनकी प्राइस भी आपको जो है ना शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो कोई भाई ख़रीदारी करना चाहे, इंटरेस्टेड हो तो जो है ना रब्ता कर लीजिएगा। माशाल्लाह चीज़ बहुत वीआईपी है, ठीक है। आगे थोड़ा सा इसका दांत भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखें जी, इस तरफ से थोड़ा सा आपको अंदाज़ा हो जाएगा, ये देखें जी, ठीक है। माशाल्लाह अभी जो है ना खीरा है, ठीक है। और क्वालिटी वाली चीज़ है, तो कोई भाई ख़रीदारी करना चाहे तो जो है ना रब्ता कर लीजिएगा। अब दूसरे नंबर का बछड़ा खोलते हैं जी दोस्तों। दूसरे नंबर का बछड़ा चेक करें जी, चोलिस्तानी प्रिंट के अंदर नाप झालर की क्वालिटी चेक कर सकते हैं बछड़े की। माशाल्लाह क्वालिटी वाली चीज़ है, नस्ल में अच्छा है, ठीक है। उसकी चाल भी चेक कर लें, माशाल्लाह बेहतरीन चीज़ है, ठीक है। और मीट वेट की बात करें तो 5 मन से ऊपर ही है ये अभी भी, ठीक है। और पिंक में नहीं आता लेकिन चोलिस्तानी चीज़ है, ठीक है। और मत्था भी चेक कर सकते हैं, फेस क्वालिटी, ठीक है, प्रिंट वगैरह चीना प्रिंट कहलाता है, ठीक है। और दांतों में भी खीरा ही है, माशाल्लाह चीज़ वीआईपी है, ठीक है। और इसके दांत भी देख लें अभी, ये देखें जी, ये चेक कर लें जी, दांतों में भी खीरा है, ठीक है। कुर्बानी 2024 पे लगने वाली चीज़ है। कोई भाई इंटरेस्टेड हो तो जना रब्ता कर लीजिएगा, दिए गए नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप करके डिटेल आपको मिल जाएंगी। आगे करें थोड़ा सा आगे, ऐसे ऐसे बस। अब देखें जी, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, फ्रेम बहुत अच्छा है इस बछड़े का, ठीक है। और ये फुटबॉल की तरह गोल होने वाली चीज़ है, ठीक है। मज़ीद इंशाल्लाह गोल होता जाएगा। तो कार्गो भी आपको पूरे पाकिस्तान में मिल जाएगी, अगर कोई भाई जो है ना कॉल पे ही जो है ना सौदा करना चाहे तो वो भी इंशाल्लाह ताला आपको गारंटी के साथ पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी मिल जाएगी इंशाल्लाह ताला। ये चेक करें जी, तीसरे नंबर का बछड़ा, और हल्का सा अबलग प्रिंट दे रहा है, ठीक है। बछड़ा चोलिस्तानी में है, माशाल्लाह नाप झालर की क्वालिटी बहुत अच्छी है इस बछड़े की। और इसके ऊपर सिक्के के निशान भी हैं, लेकिन पीछे से गोल है बछड़ा, माशाल्लाह गुलाइयों में है, ठीक है। तो बनावट में अच्छा है बछड़ा, और ये कद भी निकालेगा, ठीक है। क्वालिटी आप इसकी चेक कर सकते हैं, बेहतरीन क्वालिटी का जानवर है, ठीक है। प्रिंट बहुत अच्छा है, ठीक है। इसके दांत भी चेक कर लें, ये देखें जी, ये अभी आपको दांत भी दिखा देते हैं, दिखाएं जी, ये देखें जी, बस ठीक है। दांतों में भी खीरा है, ठीक है। तो मुल्तान ही इसकी भी लोकेशन है। ऐसे करें, ऐसे उस तरफ से इधर आ जाएं, इस तरह, ये देखें जी अब इसको, माशाल्लाह, ठीक है जी। प्रिंट बहुत अच्छा है इस बछड़े का, ठीक है। तो कद भी निकालेगा इंशाल्लाह ताला। तो कोई भाई इंटरेस्टेड हो, ख़रीदारी करना चाहे तो जो है रब्ता कर लीजिएगा। चेक कर सकते हैं माशाल्लाह। मीट वेट में ये भी तकरीबन जो है ना 5 मन के राउंड अबाउट है, ठीक है। 4.5 मन 5 मन तो ना माशाल्लाह है, चीज़ अच्छी है माशाल्लाह, बेहतरीन। लें जी दोस्तों, चौथे नंबर का और लास्ट बछड़ा चेक करने जी, माशाल्लाह अबलग के अंदर, और पिंक नोज़ में आ रहा है, छट्टे हैं लेकिन इसके ऊपर, ठीक है। और मत्था सीधा है, मेल का बछड़ा है ये भी, ठीक है। प्रिंट अबलग है लेकिन मेल का बछड़ा है, ठीक है। और फुल क्रॉस में नहीं है लेकिन है क्रॉस में। तो चीज़ आपके सामने है, कोई भाई इंटरेस्टेड हो, मुखी चीनी आँखों के अंदर हल्का सा टच है, ठीक है। तो जो है रब्ता कर सकते हैं आप लोग, कॉल या व्हाट्सअप करके। कार्गो इसकी इंशाल्लाह आपको पूरे पाकिस्तान में मिल जाएगी, और लोकेशन इसकी भी मुल्तान ही है, ठीक है। और दांतों में अभी पक्का खीरा है, ठीक है। दांत दिखाओ ज़रा, तंग करता है क्या, दिखाओ, ये देख लें जी, लें जी, दांतों में जो है ना अभी पक्का खीरा है, ये भी खीरा ही है, ठीक है। तो कोई इंटरेस्टेड हो तो जो है ना इनसे रब्ता कर लीजिएगा। माशाल्लाह चीज़ अच्छी है, ठीक है, ठीक है।
माशाल्लाह अच्छा जी, ये चारों बछड़े जो है ना मैंने आपको वीडियो में दिखाए हैं, ठीक है। माशाल्लाह चीज़ें बहुत वीआईपी हैं, बेहतरीन चीज़ें हैं। इन चारों की अगर डिमांड की बात की जाए तो ऑनर की तरफ से जो है ना 12 लाख रुपए डिमांड की जा रही है चारों बछड़ों की, ठीक है। तो चीज़ें बहुत अच्छी हैं, ठीक है। कोई भाई इंटरेस्टेड हो तो जो है ना लाजमी इनसे रब्ता कीजिएगा। इसमें माशाल्लाह बनने वाली चीज़ें हैं ये, ठीक है। ये पहले 3 बछड़े तो बहुत ज़बरदस्त हैं और लास्ट वाला भी है, वो अपनी जगह खूबसूरत है, ठीक है। ये चेक कर सकते हैं और वो वाला भी देख लें। तो 12 लाख रुपए डिमांड के साथ अवेलेबल हैं। कोई भाई ख़रीदारी करना चाहे तो रब्ता कर लीजिएगा। तो आज की एक शॉर्ट सी वीडियो के अंदर यही अपडेट देनी थी आपको। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो चैनल को लाइक शेयर लाजमी कीजिएगा। आपसे मुलाकात होगी अगली किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।